आज हम बनाएंगे मसाला सिंग। मसाला सिंग तवे पे और माइक्रोवेव में भी। हाय फ्रेंड्स, माई सेल्फ ममता भट्ट। अगर आपको मेरी रेसिपीज अच्छी लगती है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल बटन दबाना ना भूलें ताकि मेरी हर नई रेसिपी आप और आपके फ्रेंड्स तक पहुंच पाए। आज मैं आपके साथ मसाला सिंग की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ और वो भी 2 तरीकों से। तो आइए मसाला सिंग बनाना शुरू करते हैं। पहले हम देखते हैं कि गैस पे मसाला सिंग कैसे बनाई जाती है। यहाँ मैंने ली है 1 कटोरी सिंग, 1 टीस्पून ऑयल, हाफ टी स्पून रेड चिली पाउडर, हाफ टी स्पून धनिया जीरा पाउडर, नमक एज पर योर टेस्ट। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो रेड चिली पाउडर थोड़ा सा ज़्यादा मिला लीजिए। जब सिंगदाने अच्छी तरह से क्रिस्पी हो जाएगा तब ये पॉप अप होने लगेगा और हमारा सिंगदाना अब पॉप अप होने लगा है तो हम गैस बंद कर लेते हैं। इतना सिंगदाना सीखने में मुझे करीब 4 मिनट लगी है। अब हम हाफ टी स्पून बूरा मिला लेते हैं। ये ऑप्शनल है, अगर आपको मीठा पसंद नहीं है तो बूरा का यूज़ मत कीजिए। ठंडा होने के बाद एयरटाइट कंटेनर में स्टोर करेंगे। अब हम दूसरे तरीके से मसाला सिंग बनाएंगे और वो बनाएंगे माइक्रोवेव में। 1 कटोरी सिंगदाना ले लेते हैं, 1 टीस्पून ऑयल, हाफ टी स्पून रेड चिली पाउडर, हाफ टी स्पून धनिया जीरा पाउडर, सॉल्ट एज पर योर टेस्ट। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब माइक्रोवेव में रख लेते हैं। हाई स्पीड पे 1.5 मिनट के लिए माइक्रोवेव ऑन कर लेते हैं। 1.5 मिनट हो चुकी है, निकाल लेते हैं। हाफ टी स्पून बूरा मिला लेते हैं। अच्छे से मिक्स करेंगे। ठंडा होने के बाद एयरटाइट कंटेनर में स्टोर कर लेंगे। अलग अलग माइक्रोवेव में अलग अलग टेम्परेचर रहता है तो इसके हिसाब से थोड़ा सा टाइम वेरिएशन हो सकता है। तो देखा फ्रेंड्स, मसाला सिंग बनाना कितना आसान है और ये बहुत ही कम ऑयल में बनता है। कोई भी चिवड़ा बनाना हो, भेल बनाना हो तो मसाला सिंग बहुत ही यूजफुल है और फराली स्नैक्स में भी आप मसाला सिंग का यूज कर सकते हो। अब मसाला सिंग बिल्कुल रेडी है। जब ये बिल्कुल ठंडा हो जाए एयरटाइट कंटेनर में स्टोर करें। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। कुक टेस्टी, स्टे हेल्दी।